आपका वीडियो पे जितना साउंड इफेक्ट है आप कहाँ से डन कर सकते हो। मैं आज ऐसा का वेबसाइट के बारे में बताने वाला हूँ। आप उधर पे जाकर फिर पे आपका वीडियो का साउंड इफेक्ट को आप डाउनलोड कर सकते हो ऑन क्लिक से। सो आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर देना और फेसबुक एंड इंस्टा से हो तो प्लीज फॉलो कर देना। सो आपको जाना है क्रोम ब्राउज़र पे, जाकर आपको इधर सर्च करना है maxcat.com। करने के बाद आपको ये वाला वेबसाइट पे जाना है। जाने के बाद आपको इधर पे कोई भी आपको वीडियो साउंड इफेक्ट आप डाउनलोड कर सकते हो फ्री पे। सो आप इस तरह से न्यू वेबसाइट के बारे में जानना चाहती हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और फेसबुक इंस्टा से हो तो प्लीज फॉलो कर देना।